आपको दिखा देते हैं पीछे से ऐसा। आप इसको करेंगे चेक और आगे से दिखाता हूँ सामने कर ये। तो भाई सभी ये गली के अंदर ही करेंगे हम लोग चेक और जनरेटर से करेंगे इसका होगा। तो चलो देखते हैं, आगे दिखाता हूँ आपको चेक करने का। वायरिंग इसका बचा है, उसके बाद तो मार लेते हैं बराबर उसको। उसके बाद उसका वायरिंग और ये सब चीज़ में देखो एक डायनाटेक और ये C80 करेंगे हम लोग। नॉर्मल वाले क्रॉस में भी करेंगे और करेंगे अपना DBX में भी। तो चलो दिखाते हैं आपको।